शीरो सुनो, आज तुम एक पुलिस डॉगी बनोगे, ठीक है? तो शीरो समझो कि मैं एक चोर हूँ और मैं घर में घुसने की कोशिश कर रहा हूँ। तो तुम क्या करोगे? देखो, मैं घर के अंदर जा रहा हूँ। उठो शीरो, तुम्हें सोना नहीं है, मुझे अंदर जाने से रोकना है। शीरो, तुम मेरी बात सुन भी रहे हो? मुझे सांस नहीं आ रही है, मेरी मदद करो शीरो। शीरो, जब मैं बेहोश हो जाऊं तो तुम्हें मेरी मदद करनी चाहिए, क्योंकि तुम एक पुलिस डॉगी हो। कुछ तो करना पड़ेगा। ठीक है, तो आज से तुम्हारी ट्रेनिंग शुरू। शीरो एक पुलिस डॉगी बनेगा, बहादुर पुलिस डॉगी। अरे